के आलू पराठे में क्या क्या गलती हो रही है, कैसे आलू का पराठा फोल्ड कर वालेकुम जी। आलू का पराठा है हमारे पास 50 का, और कबाब रोटी 40 का, चिकन रोटी 70 का। जैसे हमारा ये मामा रोड पराठा खाने की जगह बेहतरीन है, मशहूर है और ये हल्का के सामने रेडी करती है। इसकी टाइमिंग है शाम को 4:30 बजे ऑन हो जाता है, उसके 12:30 1 बजे तक होता है। माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ें पसंद है और लोगों को ये रेट भी माशाल्लाह बेहतरीन पसंद है और लोग इसको बहुत एडिटेड करते हैं। माशाल्लाह आते हैं और बोलते हैं हमारी चीज़ बेहतरीन है और खाते हैं, इसको जायका देती है, ये चीज़ माशाल्लाह बेहतरीन है। Hit your face, you be like. When the bass drum hit your face, you be like. When the bass drum hit your face, you.